यस, गुड मॉर्निंग टू ऑल। कैन यू हेयर मी? आ रहा है, आवाज आ रहा है क्या? और स्लाइड नजर आ रही है क्या? यस, ओके। इन द लास्ट लेक्चर वी हैव सीन केमिकल रिएक्शंस ऑफ बेंजीन। नाउ नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस टॉपिक इज एरिन्स। सो कंपाउंड कंटेनिंग बोथ एलिफेटिक एंड एरोमेटिक पार्ट इज कॉल्ड एज, दैट इज एरिन्स। दोज कंपाउंड व्हिच कंटेन दैट इज एरोमेटिक रिंग एज वेल एज एलिफेटिक रिंग दैट इज अ चेन इज कॉल्ड एज, that is arene. Examples are, that is alkyl benzene, then alkynyl benzene and alkynyl benzene. These are the examples of arenes. Now see examples of alkyl benzene. Alkyl benzene, benzene par jo hai alkyl group, benzene ring, you know, yesterday we have seen that is this is the benzene ring, and to the benzene group ring R group or alkyl group is attached, so it is called alkyl benzene. Now see the example, benzene, benzene par CH3 group attached hai, benzene par CH3 group attached, to the benzene CH3 group is attached, so it is called methyl benzene or commonly called as toluene. Ab yahan par dekhiye benzene par kitne group attached hai, methyl group, two methyl group attached hai, one and two position par, so one and two position ortho position. और अगर बेंजीन पर दो मिथाइल ग्रुप अटैच है, इट इज कॉल्ड एज ज़ाइलीन, इट इज ऑर्थोज़ाइलीन। नाउ इन द नेक्स्ट थर्ड स्ट्रक्चर, टू मिथिल ग्रुप आर अटैच ऑन बेंजीन एंड इट इज वन एंड फोर पोजिशन, एंड वन एंड फोर पोजिशन इज कॉल्ड एज बेटा पोजिशन एंड इट इज मेटा ज़ाइलीन। नेक्स्ट द लास्ट एग्जाम्पल, दैट इज मिथाइल, टू मिथाइल ग्रुप्स आर अटैच ऑन वन एंड फोर पोजिशन, and one and four position is called as para position, so it is para xylene. Next, preparation of, that is the methods of preparation of alkyl benzene. We have seen introduction about that is alkyl benzene and their examples. Yes, next slide nazar aa rahi hai kya? Kya pehli slide nazar aa rahi hai aap logon ko? Yes, methods of, yes sir. Okay, so methods of formation or methods of preparation of, that is alkyl benzene. First is Friedel-Crafts reaction. वही reaction कल हमने देखे हैं reactions of benzene में, that is Friedel-Crafts reaction. So वही reaction यहाँ पर repeat हो रही है, that is Friedel-Crafts reaction. That is when alkyl benzene are prepared by the action of alkyl halide with benzene in presence of anhydrous aluminium chloride. So it is Friedel-Crafts alkylation, yani benzene ki reaction alkyl halide ke sath in presence of anhydrous aluminium chloride, it form, that is a methyl benzene, which is commonly called as toluene. See here, this is the benzene and benzene react with methyl chloride. Kal dekhe hain humne ye reaction, it repeat ho rahi hai, understand? Wahan par humne chemical reaction of benzene mein dekhe the, yahan par aapko preparation mein dekhna hai, preparation of alkyl benzene. Benzene react with methyl chloride in presence of anhydrous aluminium chloride, it form toluene. Dekhiye benzene se H niklega, benzene se H niklega aur methyl group wahan par attach hoga, that is substitution, replacement of hydrogen atom by methyl group. Benzene par methyl group attach hai, so it is called methyl benzene. Lekin methyl benzene ko common name kya hai, ya commonly kya kehte hai, toluene. Understand? So this is the first reaction. Similarly, आप क्या कीजिए, CH3 के बजाय C2H5 ग्रुप लीजिए, इथाइल ग्रुप लीजिए, इथाइल क्लोराइड. सो बेंजीन रिएक्ट विद इथाइल क्लोराइड इन प्रेजेंस ऑफ अनहाइड्रस एल्युमिनियम क्लोराइड. अगेन यहां पर क्या होगा, बेंजीन से एच एटम निकलकर कौन सा ग्रुप अटैच होगा, इथाइल ग्रुप. सो इट इज कॉल्ड, दैट इज इथाइल बेंजीन इज फॉर्म. सो व्हेन बेंजीन इज ट्रीटेड विद इथाइल क्लोराइड इन प्रेजेंस ऑफ अनहाइड्रस एल्युमिनियम क्लोराइड, इट फॉर्म इथाइल बेंजीन. Okay, so this is the first method for preparation of alkyl benzene
that is Friedel-Crafts reaction or Friedel-Crafts alkylation. Okay, next. Second method, from aromatic ketone, from aromatic. Aromatic means what? Benzene ring rahegi. Or ketone, we have seen that is ketone carbonyl compound CO, that is to the carbonyl group 2, that is alkyl groups are attached. C double bond O group, carbonyl group, we have seen that is ketone. So aromatic ketone on reduction with zinc amalgam and concentrated HCl. Aromatic ketone on reduction with zinc amalgam and concentrated HCl give alkyl benzene. Give alkyl benzene, and this reduction is called as Clemmensen's reduction. We have seen this reduction in 12th standard. Again, the same reaction is repeated here. That is a reduction of aldehyde and ketone by using zinc amalgam and concentrated HCl. So see the reaction. This benzene ring. Benzene ring par konsa group attached? COCH3. Acetyl benzene, which is commonly called as acetophenone. Ye product bhi form hua hai hamara. Friedel-Crafts acetylation or acylation. Understand? So this is benzene ring, or benzene ring par konsa group attached? COCH3 group. This is benzene and this is aromatic. That is the ketonic group. C double bond OCH3. So it is called acetophenone. Acetophenol on reduction with zinc amalgam and HCl. Zinc amalgam and HCl. What will happen? A char hydrogen atom, zinc amalgam and HCl. They react with each other and they liberate the nascent hydrogen because it is reduction. And reduction means what? Addition of hydrogen. Addition of hydrogen is called as reduction of hydrogen. Nascent या noxious hydrogen कहां से आएगा? Zinc amalgam और HCl में reaction होगी, और वो क्या करेगा? Hydrogen atom देगा reduction के लिए. It liberate the that is nascent hydrogen. So zinc amalgam and HCl react and they liberate the nascent hydrogen used for reduction. अब क्या होगा? देखिए, ये चार hydrogen require है, यहाँ पे चार hydrogen जरूरी है. दो hydrogen O के साथ react करेंगे. दो हाइड्रोजन ओ के साथ, और व्हाट इट फॉर्म? H2O. और दो हाइड्रोजन एटम यहाँ पे अटैच होंगे. देखिए, यहाँ पे प्रोडक्ट में दिया गया है दिस कार्बन. वाटर क्या करेगा? दो हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके वाटर, दैट इज दो हाइड्रोजन एंड वन ऑक्सीजन, दे फॉर्म H2O. और दो हाइड्रोजन एटम यहाँ पे अटैच होंगे. देखिए, बेंजीन रिंग ये CH3 ग्रुप तो ऐसे पहले का ही, और ये दिस कार्बन पे दो हाइड्रोजन अटैच होंगे. अब देखिए, बेंजीन पे ग्रुप CH2 CH3 ग्रुप S of CH2 CH3 group, benzene S ethyl group. आवाज बराबर नहीं आ रही क्या? Yes, थोड़ा सा आज इंटरनेट का प्रॉब्लम है. थोड़ा आवाज क्लियर आ रही है? Yes sir. Okay, तो देखिए, बेंजीन पर CH2 CH3 group, so ethyl benzene. ये CH2 CH3 या C2H5 भी लिख सकते हैं हम, बट समझ में आने के लिए हमने क्या किए हैं कि इस कार्बन पे दो हाइड्रोजन एटम अटैच हुए हैं, सो इट बिकम CH2 एंड हियर CH3. सो इट इज कॉल्ड इथाइल बेंजीन. इथाइल बेंजीन. नाउ सेकेंडली, अगर हम अल्डिहाइड ग्रुप लेंगे, अल्डिहाइड ग्रुप, बेंजीन रिंग और CHO ग्रुप. बेंजीन रिंग CHO ग्रुप, दैट इज द अल्डिहाइड ग्रुप. सो बेंजीन ऑन रिडक्शन विथ जिंक अमलगम एंड वॉटर, इट इज कन्वर्टेड. देखिए, चार हाइड्रोजन एटम रिक्वायर है यहाँ पर, चार हाइड्रोजन, तो दो हाइड्रोजन ओ के साथ रिएक्ट करेंगे एंड दे फॉर्म H2O. दो हाइड्रोजन H2O के साथ रिएक्ट करके H2O बनाएंगे, और दो हाइड्रोजन यहाँ पे अटैच होंगे. तो ऑलरेडी एक है, तो यहाँ पे कितने हाइड्रोजन होंगे? दो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके H2O बनाएंगे, और दो हाइड्रोजन इस कार्बन पे अटैच होंगे. ऑलरेडी पहले से एक है और दो अटैच हो गए इस कार्बन पे, तो कितने होंगे? तीन. तो यहाँ पे देखिए, प्रोडक्ट में बेंजीन पर CH3O. What is the name of this compound? Benzene per CH3 group attached. So it is methyl benzene. Methyl benzene, commonly called as, that is a toluene. So this is the second method for preparation of, that is a alkyl benzene. Next, third method, that is from Grignard reagent. From Grignard reagent. What is Grignard reagent? Yes, Grignard reagent ka formula kya hai? Bata sakte kya aap? Grignard reagent 12th में हुआ है आपका. Alkyl halide react with magnesium metal in presence of dry ether. It form alkyl magnesium halide, which is called as Grignard reagent. Understand? तो यहाँ पर देखिए, आपको
that is a Grignard reagent react with alkyl halide to form alkyl benzene. So what is the general formula for Grignard reagent? That is a RMGX, Grignard reagent. R is alkyl or aryl group, Mg is magnesium metal, and X is halogen. So RMGX. So यहाँ पर R के जगह हमने aryl group लिए हैं, C6H5, phenyl group, C6H5MgI. C6H5 group means which group? Phenyl group, Mg, magnesium, and I means iodide. See this compound, first compound. This is called as, it is Grignard reagent, phenyl magnesium iodide. क्योंकि R के जगह हमने CH3 लेंगे तो methyl magnesium iodide होगा. R के जगह Br, that is C2H5 लेंगे तो methyl magnesium iodide. हमने phenyl group लिए हैं, aryl group. So phenyl magnesium bromide, that is a phenyl magnesium iodide, react with ethyl bromide. It react with ethyl bromide. क्या होगा? ये MgI और Br, देखिए MgI Br form करेंगे. और ये CH2CH3 group यहाँ पे attach होगा. CH2CH3 group अटैच होगा. तो बेंजीन पर CH2CH3 ग्रुप. सो व्हाट इज द नेम बेंजीन पर CH2CH3 ग्रुप? CH2CH3 ग्रुप का नाम क्या है? इथाइल ग्रुप. ये इथाइल और ये बेंजीन. सो इट इज द इथाइल बेंजीन. इट इज कॉल्ड इथाइल बेंजीन. सो दिस इज द थर्ड मेथड फॉर प्रिपरेशन ऑफ अल्काइल बेंजीन दैट इज फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट. That is Grignard reagent react with alkyl halide to form alkyl benzene. Example, phenyl magnesium iodide react with ethyl bromide to form that is ethyl benzene. Okay, so these are the methods of preparation of that is alkyl benzene. Now next is chemical reactions of alkyl benzene. That is alkyl benzene undergo two types of reaction. Alkyl benzene undergo two type of reaction. First, reaction due to benzene ring. Reaction due to benzene ring. यानी benzene ring से H replace होगा कोई other group से. उस वजह से, क्योंकि alkyl benzene में क्या है? That is benzene ring और benzene ring पर alkyl group attach है. Understand? तो अल्काइल बेंजीन अंडरगो टू टाइप्स ऑफ रिएक्शन. इसमें दो किस्म के रिएक्शन होते हैं. एक है रिएक्शन ड्यू टू बेंजीन रिंग. ये बेंजीन है, बेंजीन रिंग में एच एटम प्रेजेंट है. सो एच इज रिप्लेस बाय अदर ग्रुप. सो दैट टाइप ऑफ रिएक्शन इज कॉल्ड एज रिएक्शन ड्यू टू बेंजीन रिंग. यानी बेंजीन का हाइड्रोजन एटम रिप्लेस होगा अदर ग्रुप से. सो इट इज कॉल्ड एज रिएक्शन ड्यू टू बेंजीन रिंग. अब दूसरा पार्ट कौन सा है अल्काइल बेंजीन में? एक तो बेंजीन है, दूसरा कौन सा है? अल्किल ग्रुप. तो दूसरी जो टाइप की रिएक्शन है, रिएक्शन ड्यू टू अल्काइल ग्रुप एज साइड चेन. यानी CH3 ग्रुप फर्स्ट कीजिए अगर है, तो CH3 ग्रुप से कुछ एटम या हाइड्रोजन एटम रिप्लेस होगा अदर ग्रुप से. सो इट इज कॉल्ड एज दैट इज रिएक्शन ड्यू टू अल्काइल ग्रुप एज साइड चेन. नाउ वी सी द रिएक्शन. सी रिएक्शन ड्यू टू बेंजीन रिंग. बेंजीन रिंग की वजह से जो रिएक्शन हो रहे, वो रिएक्शन हमें देखना है. फर्स्ट इज नाइट्रेशन. सेम बेंजीन के रिएक्शन और यहाँ पे सेम रिएक्शन देखिए. सो थोड़ा सा डिफरेंस है, खाली बेंजीन में हमने डायरेक्ट सिर्फ ओनली वी हैव टेकन बेंजीन रिंग, और अल्काइल बेंजीन में बेंजीन का बेंजीन पर CH3 या C2H5 ग्रुप इथिल ग्रुप हमने लिए हैं. सो नाइट्रेशन, व्हाट इज नाइट्रेशन? दैट इज अ रिप्लेसमेंट ऑफ हाइड्रोजन एटम बाय नाइट्रो ग्रुप, NO2 ग्रुप. एच एटम निकलेगा और NO2 ग्रुप आएगा. सो दैट इज कॉल्ड एज द नाइट्रेशन. और NO2 ग्रुप कहां से लेंगे हम? कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड, दैट इज इन प्रेजेंस ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड. सो व्हेन टोलिन, दिस इज द फर्स्ट दैट इज द रिएक्शन. व्हेन टोलिन बेंजीन पर CH3 ग्रुप है, और ये रिएक्शन किस वजह से हो रहा है? ड्यू टू बेंजीन रिंग. यानी ये CH3 ग्रुप पे कोई असर नहीं होगा इसका, CH3 ग्रुप रिमेन्स एज इट इज. ये बेंजीन में जो अर्थो मेटा पैरा पोजिशन पे जो हाइड्रोजन एटम है वो रिप्लेस होंगे नाइट्रो ग्रुप से, बिकॉज these are reaction due to benzene ring. जब benzene ring की वजह से reaction हो रहे, तो alkyl group पे कोई effect नहीं होगा उसका, कोई असर नहीं होगा. Understand? तो देखिए, toluene benzene पर CH group react with concentrated nitric acid in presence of concentrated sulfuric acid. क्या होगा देखिए इसमें? तो H atom from that is ortho position. This is the 1-2 position is the ortho position. यहाँ पे मैं arrow से बता रहा हूँ, that is the ortho position. H निकलेगा, कौन सा ग्रुप आएगा? NO2 ग्रुप आएगा. NO2 ग्रुप
वन टाइम अर्थो से हाइड्रोजन एटम रिप्लेस होगा नाइट्रो ग्रुप से, और सेकेंड टाइम पैरा पोजिशन से फोर पोजिशन से हाइड्रोजन एटम रिप्लेस होगा एनओ टू ग्रुप से. सो टोलिन और नाइट्रेशन विथ कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड इन प्रेजेंस ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड इट फॉर्म अर्थो नाइट्रो टोलिन. ओ पर देखिए दिस इज द अर्थो पोजिशन, टू पोजिशन पे नाइट्रो है एनओ टू ग्रुप है, सो टू पोजिशन मीन्स विच पोजिशन अर्थो पोजिशन. ओ पर नाइट्रो है और रिमेनिंग इज द टोलिन, बेंजीन पे सी एस थ्री एन ए टोलिन, अर्थो नाइट्रो टोलिन प्लस. अब देखिए यहाँ पे नाइट्रो ग्रुप एनओ टू ग्रुप कहाँ पे अटैच है, दैट इज द इट इज अटैच ऑन पैरा पोजिशन, सो इट इज पैरा नाइट्रो, रिमेनिंग पार्ट इज द टोलिन, पैरा नाइट्रो टोलिन. So this is the nitration, that is toluene or nitration with nitrating mixture, that is mixture of concentrated nitric acid and concentrated nitric acid from ortho and para nitro toluene. Understand this reaction? Benzene ki reaction or ye reaction same hai dekhiye nitration. Khali difference kya hai? Benzene mein only we have taken benzene. Aur benzene mein kya hai? Yahan pe benzene pe CH3 group liye hai. Understand? Sulfonation. Now sulfonation means what? Replacement of hydrogen atom. Replacement of hydrogen atom by that is a sulfonic group. SO3 is called as that is sulfonation. Or sulfonation kiska istemal karke hum karte hain? That is concentrated sulfuric acid. So dekhiye toluene. Toluene on sulfonation with concentrated H2SO4 give a mixture of ortho and para toluene. Sulfonic acid. देखिए, this is toluene, benzene पर CH3 group react with concentrated sulfuric acid. तो कौन सा group यहाँ पे attach होगा इसमें? H is replaced by SO3H. SO3H. Benzene से H निकलेगा और SO3H. अब H2SO4 में से SO3H जाने के बाद क्या रहेगा? HO रहेगा. अब benzene से जो H remove हुआ है, वो H और OH they form this water molecule. So benzene, toluene when treated with concentrated sulfuric acid, it form that is this is the toluene. Ortho position se ek martaba H is replaced by SO3H group aur ek martaba kya hoga, para position se H nikal kar SO3H form that is group attach hoga. So toluene when treated with concentrated sulfuric acid it form ortho toluene sulfonic acid and para toluene sulfonic acid. Ek martaba ortho par SO3H group attach hoga aur ek martaba that is para par. बेंजीन की रिएक्शन और ये रिएक्शन सेम है, देखिए ओनली डिफरेंस इज दैट वहां पे खाली बेंजीन है और यहाँ पर बेंजीन पे जो है CH3. ओके, सो दैट इज द टोलिन रिएक्ट विद कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड टू फॉर्म अर्थो टोलिन सल्फोनिक एसिड एंड पैरा टोलिन सल्फोनिक एसिड. नेक्स्ट इज हैलोजनेशन. हैलोजनेशन रिएक्शन विद हैलोजन, दैट इज रिएक्शन विद क्लोरीन और रिएक्शन विद ब्रोमीन. So toluene in the presence of Lewis acid like AlCl3 react with chlorine to form that is mixture of ortho and para chloro toluene. This is the toluene, benzene hai aur benzene pe CH3 group attach hai plus chlorination. Chlorination means reaction with chlorine or this reaction takes place in presence of AlCl3 or sometime we can take FeCl3 also. Understand Lewis acid. So kya hoga? अर्थो पोजिशन से देखिए टू पोजिशन ये सी एस थ्री बिकॉज ये रिएक्शन हम बेंजीन रिंग की वजह से देख रहे हैं तो ये बेंजीन जो सी एस थ्री ग्रुप है एज इट इज रहेगा. एक मरतबा अर्थो पोजिशन से एच निकलेगा, टू पोजिशन से एच इज रिप्लेस बाय सी एल और सेकेंडली क्या होगा दैट इज पैरा पोजिशन दैट इज फोर पोजिशन. फोर पोजिशन से एच निकल कर क्या होगा क्लोरिन एटम आएगा. सो इट फॉर्म अर्थो क्लोरोटोलिन. देखिए यहाँ फर्स्ट टाइम अर्थो पोजिशन टू पोजिशन से H निकल कर क्या होगा Cl आएगा और सेकेंडली पैरा पोजिशन देखिए फोर पोजिशन से H निकल कर Cl आएगा. सो इट फॉर्म अर्थो क्लोरोटोलिन एंड पैरा क्लोरोटोलिन. सो बेंजीन रिएक्ट विद दैट इज क्लोरीन इन प्रेजेंस ऑफ एल्यूमिनियम क्लोराइड और FeCl3 इट फॉर्म ए मिक्सचर ऑफ अर्थो एंड पैरा क्लोरोटोलिन. अंडरस्टैंड अगर ब्रोमिनेशन लेंगे तो यहाँ पे Br2 लिखेंगे आप और दिस रिएक्शन टेक्स प्लेस इन प्रेजेंस ऑफ FeBr3 पेरिक ब्रोमाइड. अंडरस्टैंड और क्लोरीन की जगह ब्रोमीन लिखना है. सो दिस इज द हैलोजनेशन रिएक्शन. नाउ नेक्स्ट फ्रिडल-क्रॉफ रिएक्शन. अगेन फ्रिडल-क्रॉफ रिएक्शन देखिए हमने दो दिस इज थर्ड टाइम इट इज रिपीटिंग हियर. ये तीसरी मर्तबा यहाँ पे रिपीट हो रही है दैट इज द
Friedel-Crafts reaction. क्या है Friedel-Crafts reaction? Friedel-Crafts reaction फिर दो हैं, that is the Friedel-Crafts alkylation और Friedel-Crafts acylation. तो यहाँ पे acylation है, acetyl chloride के साथ reaction. That is toluene react with acetyl chloride. Toluene react with acetyl chloride in the presence of anhydrous aluminium chloride and it form paramethyl acetophenone. Paramethyl acetophenone. देखिए, this is toluene. That is the benzene ring और उस पर CH3 group attach है. It react with acetyl chloride. Benzene react with acetyl chloride. What is the formula for acetyl chloride? CH3COCl. कल देखे हैं reaction ये हमने. खाली benzene के साथ देखे हैं, but यहाँ पर आपको toluene के साथ देखना है. Benzene ring और उस पर CH3 group attach है. So toluene और methyl benzene react with CH3COCl. This reaction takes place in presence of as Friedel-Crafts reaction किसके presence में होती है हमेशा? अभी हमने देखे हैं. इस वाइज नहीं आ रही है, बोल रहे हैं कौन है? शेख मुस्कान, आवाज आ रहा है क्या? यस सर. ओके, थोड़ा सा आप अगर इनसाइड बैठेंगे तो बाहर थोड़ा वरांडे में वगैरह निकल जाइए तो इंटरनेट कनेक्शन इजी आएगा वहां पर, इजीली तो क्लियर आवाज आएगी. ओके, सो Friedel-Crafts रिएक्शन, तो मुझे मैं पूछ रहा हूँ कि भी हमने तीन मरतबा देखे हैं Friedel-Crafts रिएक्शन, तो Friedel-Crafts रिएक्शन किसके प्रेजेंस में होती है बता सकते हैं क्या? एरो पर क्या लिखते हैं हम Friedel-Crafts रिएक्शन में? यस, दिस इज द थर्ड टाइम वी आर स्टडिंग Friedel-Crafts रिएक्शन. Friedel-Crafts reaction takes place in presence of dash dash. आ सकता है आपको question objective में. Friedel-Crafts reaction किसके presence में है? देखिए arrow पर लिखा हुआ ही है, यहाँ पर आपके PPT में लिखा हुआ है. किसके presence में होती है reaction? देखिए toluene react with acetyl chloride in presence of anhydrous aluminium chloride. याद रखिए anhydrous aluminium chloride. Anhydrous aluminium chloride. So that is Friedel-Crafts reaction takes place in presence of anhydrous aluminium chloride, that is anhydrous AlCl3. So this is the toluene. It react with CH3COCl. So it is converted into, that is para acetyl or para methyl. देखिए with respect to this methyl group four position. Four position means para position. So para methyl acetophenone. ये COC H निकले, benzene से क्या होगा? H replace होगा CO CH3 group से, acetyl groups. It is the Friedel-Crafts acetylation. Toluene react with acetyl chloride in presence of anhydrous aluminium chloride. It is converted into, that is benzene ring CH3 group as it is रहेगा. और H जो four position से H है, para position से hydrogen atom replace होगा, that is COCH3 groups. So it is paramethyl acetophenone. Paramethyl acetophenone. So these are reaction due to benzene ring. देखिए दैट इज अल्काइल बेंजीन के रिएक्शन दो टाइप है. एक है रिंग की वजह से. अब तक जो रिएक्शन देखे हमने, बेंजीन रिंग से एच रिप्लेस हो रहा था नाइट्रो ग्रुप से या सल्फोनिक ग्रुप से या दैट इज एसिटाइल ग्रुप से या हाइड्रोजन एटम से. अब देखिए दूसरा टाइप क्या है रिएक्शन का, रिएक्शन ड्यू टू अल्काइल ग्रुप. ये जो अल्काइल ग्रुप है बेंजीन पर, ये बेंजीन रिंग पर कोई इफेक्ट नहीं होगा. देखिए बेंजीन रिंग रिमेंस एज इट इज. तो ये जो अल्काइल ग्रुप है बेंजीन रिंग पर अटैच, उसमें से हाइड्रोजन एटम रिप्लेस होगा अनदर ग्रुप से. दैट इज रिएक्शन ड्यू टू अल्काइल ग्रुप एज साइड चेन, दैट इज हैलोजनेशन. साइड चेन क्लोरीनेशन ऑफ टोलिन टेक्स प्लेस विद द गैसियस क्लोरीन एट 400 to 600 degrees. देखिए प्रीवियस में भी हमने क्लोरीनेशन देखे हैं, बट दैट रिएक्शन टेक्स प्लेस इन प्रेजेंस ऑफ लिविस एसिड. और यहाँ पर क्या है, हाई टेम्परेचर पर है. कितना टेम्परेचर है? 400 to 600 degrees Celsius. और इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, सनलाइट अगर लेंगे हम, क्लोरीनेशन करेंगे इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, तो क्या होगा? दैट इज अल्काइल ग्रुप, दैट इज रिएक्शन ड्यू टू अल्काइल ग्रुप. और अगर हम ओनली AlBr3 AlCl3 के प्रेजेंस में करेंगे क्लोरीनेशन, तो क्या होगा? अर्थो एंड पैरा पोजिशन पे रिएक्शन होगी. रिमेंबर दैट डिफरेंस, रिएक्शन ड्यू टू अल्काइल ग्रुप एज साइड चेन. सो दिस इज द, that is a side chain chlorination of toluene takes place with the gaseous chlorine at 400 to 600 degrees centigrade or in presence of sunlight to give a mixture of side chain substituted chloro derivative.
So see this reaction, that is, this is the toluene or methyl bromazine. It react with chlorine in presence of sunlight. HB means sunlight. So isse pehle bhi previous mein dekhiye, this is the miocene chlorination, but it takes place in presence of AlCl3. AlCl3 ke presence mein karenge to kya hoga? That is reaction due to benzene ring. Orthochlorotoluene aur parachlorotoluene form hoga. Aur yahan par dekhiye, chlorine ke sath hi reaction hai, but in presence of sunlight. Sunlight ke presence mein. Aur previous jo chlorination tha, kiske presence mein tha? AlBr3 or FeCl3 or AlCl3. So benzene ring as it is rahegi. CH3 से क्या होगा? एक H रिप्लेस होगा Cl से. देखिए ये CH ग्रुप से एक H निकलेगा और उसके जगह Cl आएगा. So what is formed? This benzene ring and CL. That is benzene chloride. Benzene chloride or phenyl, that is a methyl chloride. Now it again undergo chlorination. It again undergo chlorination. So what is formed? Again CH2 से एक H. Chlorination of methane जैसा किए थे हमने. जब तक मीथेन से हाइड्रोजन एटम पूरे खत्म नहीं होते, जब तक ये क्लोरीनेशन जारी रहता है, वैसे यहाँ पर जब तक मिथिल ग्रुप में हाइड्रोजन एटम पूरे रिप्लेस नहीं होते, जब तक ये क्लोरीनेशन कंटिन्यू रहेगा. अब CH2Cl अगेन रिएक्ट विद क्लोरीन. देखिए CH2Cl, फिर क्या होगा? CH2 से HH, एक H रिप्लेस होगा एक Cl से. सो क्या फॉर्म होगा? एक CH2 से एक H चले जाने के बाद क्या रहेगा? CH, और एक क्लोरीन पहले से है और एक क्लोरीन आएगा. सो इट इज Cl2. That is a phenyl dichloromethane. Now again it react with chlorine. फिर chlorine के साथ reaction होगी. फिर क्या होगा? CH में से जो H है replace होगा Cl से. तो क्या form होगा? CCl3. ये H replace होगा, that is Cl से. और already दो Cl है, तो एक add हो गया और तो Cl3. So it is, that is a, this benzene ring पर CCl3 group attach है. That is phenyl trichloromethane. So that is the, this is reaction due to alkyl group as side chain. I will repeat again, this is methyl benzene or toluene treated with on chlorination in presence of sunlight. That is a CH3 group se ek H replace hoga, that is Cl. It is converted into benzyl chloride. Benzyl chloride. S. Kuch problem hai kya? मोमिन उम्मे अमन, आपने कुछ पूछना है क्या? मोमिन उम्मे अमन, आपने रेज हैंड किया है, कुछ पूछना है आपको? सर एक मरतबा समझाओ ना. हाँ देखिए, दिस इज द टोलिन. टोलिन बेंजीन रिंग पर सी एस सी ग्रुप अटैच है. इसका क्लोरीन के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, क्लोरीन के साथ. तो क्या होगा? सी एस सी ग्रुप से एक एच निकलेगा और एक सी एल आएगा. रिप्लेसमेंट ऑफ हाइड्रोजन एटम बाय क्लोरीन. ये समझ में आ रहा है कि देखिए बेंजीन रिंग एज इट इज है, ये सी एस सी ग्रुप से एक एच निकलेगा और एक सी एल आएगा. ये समझ में आएगा पहली स्टेप? यस सर. ओके, सी एच टू वेरी सिंपल, बाकी देखना नहीं है स्ट्रक्चर. आप खाली सी एस सी ग्रुप एक एच निकालना और एक सी एल लगाना है. रिप्लेसमेंट ऑफ हाइड्रोजन एटम बाय सी एल. तो क्या रहे? एक एच चल जाने के बाद क्या होगा? इसमें सी एच टू रहेगा, ठीक है, और उसकी जगह सी एल आ गया. इट इज कॉल्ड, ये फिनाइल ग्रुप है और ये डेट इज मिथाइल क्लोरा, फिनाइल क्लोरोमीथेन, फिनाइल क्लोरोमीथेन. अब फिर से उसका क्लोरीनेशन करेंगे, फिर ये क्लोरीन के साथ रिएक्ट करेगी. अंडरस्टैंड? फिर क्या होगा? अगेन एक एच निकलेगा इसमें से और एक सी एल आएगा. एक एच इसमें से निकल गया तो कितने एच रहेंगे इसमें? क्या रहेगा? सी एच टू में से एक एच चलेगा, क्या रहेगा? सी एच रहेगा, ये सी एच, और एक सी एल आएगा. एक ऑलरेडी पहले से है और एक आ गया तो सी एल टू हो गया. फिर अगेन थर्ड स्टेप में और क्लोरीन के साथ रिएक्शन होगी, और क्लोरीन के साथ रिएक्शन होगी. सो क्या होगा? अगेन H इज रिप्लेस बाय क्लोरीन. तो क्या होगा इसमें? ये H निकल जाएगा, CH में जो H है वो निकल जाएगा और फिर Cl आएगा. सो CCl3. अंडरस्टैंड? सो दिस इज फिनाइल ग्रुप एंड वन कार्बन मीथेन और तीन क्लोरीन है. सो फिनाइल ट्राइक्लोरोमीथेन, फिनाइल ट्राइक्लोरोमीथेन. सो दिस इज द हैलोजिनेशन ऑफ दैट इज अ साइड चेन. ऑक्सीडेशन, नेक्स्ट इज ऑक्सीडेशन. ऑक्सीडेशन मीन्स वॉट? एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, एडिशन ऑफ. सो टोल ऑन ऑक्सीडेशन विद अल्कलाइन सोल्यूशन ऑफ केमेनोफोर यू बेंजोइक एसिड. केमेनोफोर, वट इज द नेम ऑफ केमेनोफोर? एस बता सकते क्या?
यस मोमिन एमन बता सकते क्या ऑक्सीडेशन मींस व्हाट या केमेनोफोर का नाम बताइए केमेनोफोर पोटेशियम पर मैग्नेट पोटेशियम के यानी पोटेशियम और ये मैग्नीज और ऑक्सीजन सो पोटेशियम पर मैग्नेट रिमेम्बर द केमेनोफोर आपने हुआ इस्तेमाल ट्वेल्थ में वगैरह प्रैक्टिकल में वगैरह ये यूज हुआ है सो टोलिन ऑन ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन मीन्स वॉट एडिशन ऑफ ऑक्सीजन ऑक्सीजन का इजाफा ऑक्सीजन का इजाफा सो टोलिन ऑन ऑक्सीडेशन विथ अल्कलाइन केमेनोफोर अल्कली और केमेनोफोर के मौजूदगी में क्या होगा ये बेंजीन पर कौन सा ग्रुप अटैच है सीएससी ग्रुप अटैच है सीएससी ग्रुप अटैच है सो इट इज कन्वर्टेड इन टू दैट इज अ सी डबल ओ एच ग्रुप सी डबल ओ एसिड ग्रुप दैट इज बेंजीन पर सी डबल ओ एच ग्रुप अटैच है इट इज कॉल्ड एज द बेंजोइक एसिड एडिशन ऑफ ऑक्सीजन टेक्स प्लेस हियर दैट इज टोलिन ऑन ऑक्सीडेशन विथ अल्कलाइन केमेनोफोर विथ अल्कलाइन केमेनोफोर इट इज कन्वर्टेड इन टू दैट इज अ बेंजोइक एसिड सीएससी ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो रहा है यहां पर सीएससी ग्रुप इज कन्वर्टेड इन टू सी डबल ओ एच ग्रुप सीएससी ग्रुप इज कन्वर्टेड इन टू सी ग्रुप एंड वॉट इज द नेम ऑफ दिस बेंजीन रिंग बेंजीन पे सी डबल ओ एच ग्रुप अटैच है देखा है हमने दैट इज बेंजीन पर सी डबल ओ एच ग्रुप अटैच है तो क्या नाम है बेंजोइक एसिड इट इज बेंजोइक एसिड सीएससी ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो रहा है सी डबल ओ एच ग्रुप में एडिशन ऑफ ऑक्सीजन दैट इज ऑक्सीडेशन सो दिस इज टोलिन बेंजीन रिंग पर सीएससी ग्रुप अटैच है दिस रिएक्शन टेक्स प्लेस इन प्रेजेंस ऑफ पोटेशियम परमैंगनेट सो दिस सीएससी बेंजीन रिंग एज इट इज रहेगी बेंजीन रिंग एज इट इज रहेगी और सीएससी ग्रुप किस में कन्वर्ट होगा सी डबल ओ एच बिकॉज एडिशन ऑफ ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन टेक्स प्लेस एंड इट इज बेंजीन पर सी डबल ओ एच ग्रुप अटैच है सो वॉट इज द नेम ऑफ दैट कंपाउंड बेंजोइक एसिड सो दिस इज द ऑक्सीडेशन एंड लास्ट इज हाइड्रोजनेशन hydrogenation that is toluene on reduction with hydrogen in presence of nickel or platinum catalyst form methyl cyclohexane so toluene ka kya karna reduction reduction yani kya addition of hydrogen that is and this reaction takes place in presence of nickel or platinum or a catalyst isme kaun sa catalyst hai bata sakte kya alkene mein hua alkene mein alkene ka hydrogenation nickel platinum or Palladium, PD, आपको ऑब्जेक्टिव में आ सकता है देखिए क्वेश्चन विच ऑफ द कैटलिस्ट यूज फॉर हाइड्रोजनेशन ऑफ अल्कीन या टोलिन पहला ऑप्शन रहेगा निकेल दूसरा प्लेटिनम पीटी तीसरा रहेगा पैलेडियम पीडी और चौथा ऑप्शन रहेगा ऑल ऑफ दीज सो द करेक्ट आंसर इज ऑल ऑफ दीज सो हाइड्रोजनेशन यानी क्या एडिशन ऑफ हाइड्रोजन इट इज एडिशन ऑफ हाइड्रोजन दैट इज द रिडक्शन सो टोलिन ऑन रिडक्शन with hydrogen in presence of nickel or platinum catalyst form methyl cyclohexane dekhiye this is the toluene benzene ring aur benzene ring par jo hai csc group attached hai benzene ring par csc group attached hai so it is called toluene hydrogenation and hydrogen gas h2 gas pass karna hai aapko 3h2 yahan pe add karna padega in presence of catalyst with catalyst nickel or platinum or palladium तो क्या होगा ये डबल बॉन्ड यहाँ पे हाइड्रोजन एटम क्या होगा जहां जहां डबल बॉन्ड है वहां पे ऐड होगा सो ऑन ईच डबल बॉन्ड हाइड्रोजन एटम इज एडेड जैसे अल्किन में रिएक्शन देखे थे हमने CH2 डबल बॉन्ड CH2 H2 ऐड किए तो क्या किसमें कन्वर्ट होता है वो CH3-Cl डबल बॉन्ड इज ब्रोकन और एक एक हाइड्रोजन एटम वहां पे एड होगा तो देखिए ऑन ईच कॉर्नर ऑफ डबल बॉन्ड दैट इज हाइड्रोजन एटम इज एडेड एंड डबल बॉन्ड ये क्या होंगे ब्रेक होंगे और ये डैश डैश यानी सी एस सी ग्रुप अटैच रिमेम्बर डैट यहाँ पर दिस इज द मिथिल ग्रुप यहाँ पे मिथिल ग्रुप है देखिए अगर डैश लिखा हुआ है और आगे कोई नहीं है स्ट्रक्चर के तो वहां पे एक ग्रुप है डैश इज सी एस सी ग्रुप ये सी एस सी ग्रुप मिथाइल और ये हेक्सेन है 6 कार्बन है और साइक्लिक रिंग है इसमें साइक्लिक रिंग है सो इट इज कॉल्ड ए साइक्लो साइक्लो और 6 कार्बन एटम्स आर देयर सो हेक्सेन सो हियर इज द मिथिल ग्रुप आपको नजर नहीं आ रहा देखिए ये मिथिल ग्रुप है यहाँ पर अंडरस्टैंड जहां पे एरो बता रहा हूं मैं यहाँ पे मिथिल ग्रुप है यानी अगर नहीं भी लिखे तो चल सकता है आप इट इज अंडरस्टैंड दैट मिथाइल इज हियर द मिथाइल ग्रुप या मिथाइल ग्रुप है सो यहाँ पे लिखे हमने मिथाइल और साइक्लिक रिंग है साइक्लिक रिंग सो इट इज कॉल्ड साइक्लो और 6 कार्बन है देखिए 1 2 3 4 5 6 हेक्सेन मिथाइल साइक्लोहेक्सेन इज ऑब्टेन हियर
So this is the last reaction, that is hydrogenation. So hydrogenation means addition of hydrogen, and this reaction takes place in presence of nickel or platinum. Toluene on reduction with hydrogen in presence of nickel or platinum or other catalyst uses palladium. It forms methyl cyclohexane. Here, double bonds of benzene are converted into single bond, and it is converted into methyl cyclohexane. So these are the reactions of alkyl benzene. So in this way, we have completed our topic, that is a fifth topic. Panchwa topic hamara yahan pe complete ho raha hai, that is the arenes and aromaticity. Only one topic remains, that is a stereochemistry. In the next lecture we start the topic stereochemistry. Okay, if you have any problem, please ask. Only 2 minutes are remains. 2 minute reh gaye hain. Aapko kuch agar puchna hai to puchiye, otherwise we will leave the meeting. Recording mein milengi fir se. ठीक है, पे ग्रुप में डाल देता, ग्रुप में डालूंगा मैं. अच्छा, और इसकी नोट्स तो निकालना पड़ेगा आपको खुद नोट्स निकालना पड़ेगा. लाइब्रेरी से बुक्स ले सकते हैं आप, लाइब्रेरी कॉलेज जाकर, और उसमें से आपको निकालना पड़ेगा. तो आप पीडीएफ नहीं, इसका पीडीएफ नहीं है, आपको नोट्स निकालना पड़ेगा. क्या लेक्चर है सर? क्या है, मैं नोट्स मेरे पास रिटन, हैंड राइटिंग से रिटन, अगर वो होना तो मिल सकते हैं आपसे, रस मार के ले सकते हैं. बुक में है, ये बुक में से लिख के लीजिए, लाइब्रेरी में अपने बुक्स है, बुक लेकर आइए और बुक से आप नोट्स निकाल सकते हैं. तो सर हाँ बोल, पीडीएफ बनाकर उतना तो इसका आपके पास जो है नोट्स होते हैं, स्ट्रक्चर पीडीएफ में कन्वर्ट पे चेंज होते हैं स्ट्रक्चर प्रॉब्लम. अगर थ्योरी है तो कोई मसला नहीं है, ये स्ट्रक्चर का जब पीडीएफ में कन्वर्ट करते हैं तो चेंज हो जाते हैं, मसला आ जाता है पीडीएफ में. जब कन्वर्ट करेंगे तो स्ट्रक्चर बेंजीन, हाँ थ्योरी लिखी हुई तो उसमें चल जाता, कोई प्रॉब्लम नहीं आता. बुक है अपने पास लाइब्रेरी में अवेलेबल, वो देखिए आप, बुक में से नोट्स निकालिए. बुक नेम बोलना सर, फंडामेंटल ऑफ केमिस्ट्री बाय कुबेरकर मजर, फंडामेंटल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बाय भाल एंड भाल, ये भी यूज कर सकते हैं आप. फर्स्ट ईयर की बुक केमिस्ट्री की दो देते हो, ठीक है. आवाज आ रही है सर आपकी बराबर. ये कनेक्टिविटी प्रॉब्लम की वजह से होता है, कभी क्लियर आता है. ठीक है, ओके, वी विल स्टॉप. हां ठीक, थैंक यू.